यह कहानी एक जंगल की है जहाँ एक बब्बर शेर रहता था। वह हर दिन शिकार करता, खूब पेट भरकर खाता और फिर मजे से सो जाता था। एक दिन शेर शिकार से लौट कर आया। वह बहुत ज्यादा थका हुआ था, इसलिए खाना खाने के बाद गहरी नींद सो गया। उसी जंगल में एक चूहा भी रहता था जिसका दिल बहुत साफ था, लेकिन उसका कोई दोस्त नहीं था। वह अकेला ही घूमता, अकेला ही खेलता और अकेले ही अपना समय बिताता था। एक दिन चूहा खेलते खेलते अचानक शेर के पास पहुँच गया। चूहे ने शेर को देखा नहीं और गलती से खेलते खेलते शेर के सिर पर जा गिरा। ये महसूस करते ही शेर गुस्से से उठ बैठा और जोर से दहाड़ते हुए चूहे को अपने पंजे में पकड़ लिया। शेर ने गुस्से में कहा, तुमने मेरी नींद खराब कर दी है, अब मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जैसे ही शेर ने अपना मुंह आगे बढ़ाया, चूहा डर के मारे कांपने लगा और विनम्रता से बोला, अरे जंगल के बादशाह, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मुझे माफ कर दो। मुझे खाकर तुम्हारा पेट भी नहीं भरेगा। शेर ने मन ही मन सोचा कि सच में इसे खाकर मेरा पेट तो नहीं भरेगा। फिर शेर बोला, लेकिन तुमने मेरी नींद खराब की है। चूहे ने नरमी से कहा, ओए मालिक, इस बार मुझे माफ कर दो। क्या पता कभी मैं तुम्हारे बुरे वक्त में काम आ जाऊं। यह सुनकर शेर जोर जोर से हंसने लगा। तुम इतनी छोटी सी जान हो, मेरे किस काम आओगे? यह कहते हुए शेर ने चूहे को छोड़ दिया। चूहा खुशी खुशी वहाँ से चला गया। अगले दिन शेर शिकार की तलाश में जंगल में निकला। रास्ते में शिकारियों ने एक बहुत बड़ा जाल बिछा रखा था। चलते चलते शेर उस जाल में फंस गया। वह जोर जोर से दहाड़ने लगा, लेकिन जाल बहुत मजबूत था और वह बाहर नहीं निकल सका। उसी समय दूर से वही चूहा शेर की आवाज सुन लेता है। वह समझ जाता है कि शेर किसी मुसीबत में है। चूहा तुरंत दौड़ता हुआ वहाँ पहुँचता है और देखता है कि शेर जाल में फंसा हुआ है। बिना डरे वह शेर के पास जाता है और अपने नुकीले दांतों से जाल काटना शुरू कर देता है। काफी मेहनत के बाद जाल कट जाता है और शेर आजाद हो जाता है। शेर को अपनी गलती का एहसास होता है और वह दिल खोलकर चूहे का धन्यवाद करता है। सीख दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कोई भी बड़ा या छोटा नहीं होता। कभी कभी वही लोग जिन्हें हम कमजोर समझते हैं, मुश्किल समय में हमारे सबसे ज्यादा काम आते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम सभी को बराबर समझें और किसी को भी छोटा न समझें।